मेरी जान, हमें कहाँ मालूम था प्यार होता क्या है। हमें कहाँ मालूम था प्यार होता क्या है। लेकिन जब हम आपसे मिले तो हमें पता चला कि मोहब्बत क्या होती है। हमारी किसी बात से खफा मत होना, नादानी से हमारी नाराज मत होना। पहली बार चाहा है हमने किसी को इतना, चाहकर भी कभी हमसे दूर मत जाना, कभी हमसे दूर मत जाना। मन नहीं भरता है अब फ़ोन पर बात करने से, दिल तरसता है तुझे सामने बिठाकर बात करने को। आई लव यू मेरी स्वीट हार्ट।